आज मेरे पास एक किताब उपलब्ध है, इसका शीर्षक है बहुत दिनों की कविता, जिसको लिखा है डॉक्टर प्रभाशंकर मिश्र जी। तो उनकी इस किताब से कुछ कविताएं हम पढ़ते हैं। शीर्षक है थिर जल में। थिर का मतलब समझते हो? थिर का मतलब होता है जब पानी ठहरा हुआ हो, साफ हो, है ना। तो नदी के कांपते शीशे में, नदी के कांपते शीशे में जामुन का झुका पेड़ झांकता है मौन। नदी के कांपते शीशे में जामुन का झुका पेड़ झांकता है मौन। पानी में झांकता है हजार हजार जुगनुओं भरा आसमान चुपचाप। पोखर के थिर जल में, पोखर के थिर जल में झांकता है भर दोपहरी सूरज थका हुआ। कुएं की पेंदी में चुपचाप लोमड़ी की तरह झांकती है चांदनी, और तभी देता है अर्ध वह लेता हुआ एक अंजुरी जल। पानी ओक भर जल, ओक भर हरियाली, ओक भर नक्षत्र, ओक भर आलोक समर्पित है तुम्हें। और जो दूसरी इसमें कविता मुझे बड़ी अच्छी लगी वो है नन्ही चिंताओं में मां। अर्गनी में सूखते कपड़ों को उलटते हुए चिंतित है वह, कपड़े कैसे सूखेंगे। चूल्हे में चुकती लकड़ियों को उकसाती चिंतित है वह, सिकती हुई रोटियों के न फूलने पर। खीज रही है वह कि कहीं कोई चिट्ठी नहीं आई, कैसे होंगे सब, चिंता है उसे। दिन डूबने को है, डोर डांगर अभी तक नहीं लौटे, कितना मुश्किल है। लोगों के चेहरे आज जीमते वक्त क्यों बूझे बूझे थे। बछिया रहा नहीं रही दो दिन से, सूझा सूझा है उसका मुंह। आज बहुत कष्ट हुआ होगा सूरज भगवान को, बादलों को ठेल चलते इस मरे मघावट में। पेड़ तो हुलसेंगे पर कैसी जड़ा ठिठुर रही है चिड़ियां, चिड़ियां अकेली जान और तमाम चिंताएं। माँ तुम इन नन्ही चिंताओं में कितनी बड़ी हो, नन्ही चिंताओं में। और एक कविता है अंधा कुआं। लोग बोलते हैं ना अंधा कुआं, अंधा कुआं। कुएं तुम अंधे नहीं हो सकते, कुएं तुम अंधे नहीं हो सकते। जब तुम्हें झांकती हो अनगिनत प्यासी आंखें, प्यासे भी नहीं जब तुम्हारी कोख में बहती है अंतः सलिला तुम्हें भरती। अंधेरा हो सकता है पर डस नहीं सकता, जब जागते हो तुम्हारे दर्पण में वे तमाम सूर्य जो जुड़े हैं तुमसे तुम्हारे जन्म से। और इसमें बहुत अच्छी अच्छी और सी कविताएं हैं। कविता, कविता शीर्षक से ही एक कविता है। कविता मृग तृष्णा नहीं, कविता मृग तृष्णा नहीं, मेरे पुरखों के प्यार की खुशबू, आंख से बहा आंसू, हिन हिन आते पागल घोड़े की टाप, वेग की धार में बल खाते समय का उबाल, आदिम गुफा में अपने खून से बनाया चित्र, क्रास से टपकते खूब टटके सब लहू से उनकी भाव। कविता समय की बुर्जी पर अकेले आदमी का आलाप, काल की ऐठन, गति की यति, अखंड का समूचापन, रोशनी का उत्स, झरने के स्वर में डूबी हुई टीस, धरती की छाती में अनंत धुक धुक, आकाश के सूनेपन में पैतरा भरता अकेला बाज, आलाप को प्रस्तुत तने हुए साज, एक बजी हुई तीली आग की आंख, अलाव का ताप, कुछ नहीं में कुछ होने का भाव, चांदनी के स्वप्न में हवा का बिलाप, सूरज के जले हुए तलवे की काली छाई, धरती के आखिरी छोर पर बुद्ध की करुणा है कविता। कविता माँ की गोद है, दुनिया में बचा अकेला एकांत।